एक समय की बात है। एक जंगल में रियो नामक एक तोता रहता था। वो बहुत ही खुशमुश और मित्रवत था। एक दिन उसने राटी नामक एक छोटे से चूहे को देखा। दोनों ने एक दूसरे के साथ बहुत समय बिताया और जल्द ही वे अच्छे दोस्त बन गए। जब एक शेर ने राटी को पकड़ने की कोशिश की तो रियो ने उसे बचाया। दोनों ने मिलकर शेर को भगाया और एक दूसरे के साथ एक अनमोल दोस्ती बनाई।